अगर बाहर बहुत ज़ोरों की बारिश हो रही है और हम भीग रहे हो, हमारे पास छाता ना हो और कोई आके हमसे बोले ये लीजिए छाता, बारिश से बच जाइए, तो हमें कितना अच्छा लगेगा। उसी तरह हमारी ज़िंदगी में भी बारिश हो रही है। किसकी? लोभ मोह काम क्रोध मद मत्सर्य की। और उस वक्त आके हमसे कोई भक्त बोलता है कि ये लीजिए भगवत गीता पढ़िए या साधुओं का संग करिए, तो हमारा रिएक्शन क्या होता है? क्या? इट्स सो बोरिंग, या फिर ये कौन करेगा? लेकिन अगर आपको इस बारिश से बचना है तो आपको भगवत गीता पढ़नी ही होगी, साधुओं का संग करना ही होगा, क्योंकि काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य की जो बारिश है, इसका जो छाता है वो भगवत गीता ही है। तो जल्द से जल्द इस बारिश से बचिए। हरे कृष्णा।